नमस्कार वेलकम बैक। आज सेशन में आम जाना आम लंग्स को किभली आम डिटॉक्स करवा नेचुरली किसी आयुर्वेदिक एंड योगिक पद्धति फॉलो करवा नेचुरली आम लंग्स को आम डिटॉक्स करवा शरीर को आम विभिन्न को आम सफा करि डिटॉक्स करि किंतु लंग्स को आम भीतर ऑर्गन्स गुड़ी सफा करवा जरूरी उचित। एबे प्रदूषण मात्रा अधिका बढ़ी जाइए ताद्वारा आवश्यकता ठारू अधिक प्रेशर लंग्स उपर पड़ुची से लंग्स रे विभिन्न प्रकार समस्या देखा दूची आम रोग रे पीड़ित होचे। तो यही लंग्स को नेचुरली किभली डिटॉक्स करबा ता आज जानिबा पांचटी उपाय मु आपण मानक पई नै आछि। आयुर्वेद हिसाब रे शरीर रे तीनोटी दोष अछि पित्त वात एंड कफ। लंग्स रो गोटे खासियत है से अपने आप डिटॉक्स हो जाए। यह गोटे चमत्कार शक्ति अच्छी आम शरीर भितर किंतु से पद्धति गुड़िक आमको फॉलो करने पड़ो। कफ दोष इनबालांस हुए से आमर कफ जनित समस्या रोग देखा देता है। फुस्फुस काम है शरीर को भरपूर मात्रा रे ऑक्सीजन जोगाए। से ही ऑक्सीजन को योगा एवं आयुर्वेद हिसाब रे प्राणशक्ति कहा जाए। यही प्राणशक्ति द्वारा आम शरीर प्रचलित हुए। प्रत्येक दिन काम आम करिपारंती और शरीर सुस्थ मध्य रही थाए यही प्राणशक्ति द्वारा। तो प्राणशक्ति को संपूर्ण भाव में बैलेंस करी रखिबा पई एनहांस करने लंग्स को डिटॉक्सिफाई करना बहुत जरूरी। अस्थमा टीबी सीओपीडी ब्रोंकाइटिस इत्यादि विभिन्न प्रकार रोग द्वारा आम आक्रांत हो पारती जितेबाला फुस्फुस आमर सुस्थ न रहे। पुराना कालरू यही आयुर्वेदिक उपाय को फॉलो करी सुस्थ और सफल जीवन यापन कर समय आसी जाइए। यौगिक पद्धति को आम जानिबा योगार पद्धति आयुर्वेदर पद्धति को आम जानिबा अप्लाई करबा एवं सुस्थ सबल जीवन यापन करबा। नेचुरली ए जिनसर साइड इफेक्ट मध्य न थाए तेणु यह को फॉलो करबा उचित जानिबा उचित। तो आसंतु जानिबा कौन से पांचटी उपाय जहाँ द्वारा आम स्टीम इनहेलेशन स्टीम थेरेपी बांफ द्वारा नाक एवं फोरहेड आईब्रो आखपाख एरिया रे जमी थिबा कफ को बाहर करने पद्धति को फॉलो करा जाए। तो फल कफ गुड़िक तरली जाए। यह सप्ताह 2 ରୁ 3 थर करवा उचित। 10 ରୁ 12 मिनिट रु अधिक करेंगे ना। सकाଳେ किंबा संध्या समय करेंगे। जो मानकर राति रे सोइबा समय रे नाक बंद रोची या कफ अधिका कफर प्रभाव बढ़ी जाउची से माने संध्या समय करेंगे किंबा सोइबा पूर्व करेंगे। जो मानकर सकाळ समय रे नाकर बंद हेबार प्रभाव अधिक बढ़ुची नाक बंद होउची मुंड बिंधा होउची इत्यादि समस्या साइनस रो प्रॉब्लम देखा दूची या खासी ठंडा छिंक बारंबार होउची से माने सकाळे एही प्रक्रिया को करिवे। तो यह को किभली करबा प्रथमे आमे पानी नीचिबा पानी को भल भाबरे फुटाइबा सेथिरे आमे पकेइबा अजवाइन हल्दी पुदीना लीफ 5 ରୁ 10 टी तुलसी पत्र 5 ରୁ 10 टी अजवाइन आधा चामच हलदी आधा चामच ताको भल भाव में फुटेबा मिसाइबा छाणी गोटे भल सफा बाउल रे रखिबा एवं इनहेल करबा। 10 ରୁ अधिक मिनिट करिवे नाही। सप्ताह 2 ରୁ 3 थर करेंगे। सेकेंड प्रक्रिया को आम ए जीवा टी दुई प्रकार टी आम नवा गोटे सकाळे गोटे संध्यारे। सकाळ टी आम नवा लेमन जिंजर टी जोटा कि अदा कुटा अदा आम 1 इंच टुकड़ा कुटा अदा पकाइबा ताकू 1.5 कप पानी को फुटाई फुटाई आम गोटे कप करवा। तापरे किछि लेंबू चिपुड़ी से पानी को सेवन करेंगे सकाळ समय रे। तापरे राति रे कोन करबा मुनेन टी नवा आम मुनेन गोटे हर्ब आयुर्वेदिक हर्ब जहाँ आपण मानक आयुर्वेदिक स्टोर रे किंबा ग्रोसरी स्टोर रे मिल जिवो ताकू नहीं आसीबे। जार निद भल होनी डाइजेशन प्रॉब्लम होची स्ट्रेस रहूची ठंडा खास छिंक इत्यादि प्रॉब्लम होची साइनस प्रॉब्लम अच्छे तो राति रे मुनेन टी आपण माने नेकी सोइबे ए सब समस्या दूर हो जाए। थर्ड प्रक्रिया हेउची जलनेति। जलनेतिर प्रक्रिया साइनस को बहुत
भल भाव ठीक कर दे थाए किंतु यह गोटे प्रॉपर टीचर पाखरे योगा टीचर पाखरे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल रे गाइड नहीं तांकर अंडर रे गाइडलाइन ने आपण ही जल नीति शिखिबे तापरे घरे रेगुलर प्रैक्टिस करिवे एहा द्वारा मध्य एक कफ जनित समस्या दूर हो जाई थाए तापरे हम गरा रे या गार्गिल कहंती जहा को पानी नवा अधा कप उषुम पानी आधा चम्मच लुण पकेबा लुणर परिमाण टिके अधिक हवा उचित एवं गार्गल करबा तो यही गरारा द्वारा मध्य आपणकर ये सब समस्या हो देखा दिए नाही 1/4 स्पून नमक पकेबा और पानी गोटे कप आमे नबा गोटे सप्ताह रे 3 थर गरारा रेगुलर करिवे तो कफ जनित समस्या दूर हुए साइनस प्रॉब्लम देखा दिए नाही नंबर 5 रे हमर प्रक्रिया टी होची एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड को हमें खाइबा एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड यह खाइले इन्फेक्शन दूर होई थाए डिटॉक्स होई थाए प्रोटीन अधिक मिले कफ जनित समस्या मध्य दूर हुए ब्रोकोली मशरूम पालक कैप्सिकम रेड येलो ग्रीन को कैप्सिकम तीनोटी जाक कैप्सिकम कम खाई पारे बादाम अखरोट संतरा अधिकार अधिक यही खाद्य गुड़िक खाइबे टमाटो हल्दी रसुण यार प्रयोग खाद्य रखे यह द्वारा कफ जनित समस्या देखा दुए ना प्रिकसन आम कौन ना डेली रुटीन रे यह करवा उचित डस्टिंग डेली आपण माने करेंगे कहीं ना डस्टिंग द्वारा कोल्ड एलर्जी साइनस एलर्जी ये सब एलर्जी देखा दे था डस्टिंग द्वारा कफ जार अच्छी डस्ट द्वारा से प्रभाव होता है घरे डस्ट करेंगे भल भाव डेली जार किसी गछ पत्र फूल रे एलर्जी होता है ताहा घर भितर रखिए ना ताठू दूर रे शोवा पूर्वर अल्प किसी देसी घी नहीं नाकर 2 पुड़े आम अप्लाई करवा 2-4 पटे अप्लाई करवा यह कले मॉइस्चर बना रहे नाकरे फल आमर बंद नाक राति रे से प्रॉब्लम समय हुए ना जार छाती रे कफ जमुची कफ अधिक मात्रा रे फॉर्मेशन होची खासी जुकाम जल्दी होची साइनस रो प्रॉब्लम अछि एलर्जी समस्या ताहा पई ए सब 5टी उपचार बहुत बढ़िया अधिक भलता पई जार कफ दोष संतुलित नाही ताहा पई एक रामबाण उपाय बारंबार जहाँ को हुए सब जिनस आपण माने डेली फॉलो करेंगे ये 5टी अभ्यास लुण आधा चम्मच लुण गोटे कप पानी रे पकाइबे उषुम करेंगे एवं ताको गरारा करेंगे बहुत सिंपल और इफेक्टिव मध्य याको प्रत्येक दिन करबा पई आपण पड़िबो 4th रे हमें कोन करबा डाइट भल खाइबा अनप्लानेटरी फ्रूट एवं सब्जी को हमें आम खाइबा रे ऐड करबा से कौन ना जो इन्फेक्शन को बहुत गुड़े परिवा और फ्रूट्स से जो कि हम शरीर भितर होता इन्फेक्शन को हील कर दे थाए ऑटोमेटिक से ठीक हो जाए नेचुरली ठीक कर दिए ये सब खाइबा द्वारा तो से सब जिनस खाइबा अधिक रु अधिक मात्रा चेष्टा करिया खाइबा जेमति कि ब्रोकोली बादाम अखरोट शिमला मिर्च 3टी कलर शिमला मिर्च खाई परिबे द्वारा हमर शरीर हील करिवो इन्फेक्शन को भल करे डाइजेशन मध्य भल करे एवं मेटाबॉलिज्म को स्ट्रांग करे इम्यून सिस्टम को मध्य स्ट्रांग करथाए ए सब जिनस अधिक अधिक पद्धति को फॉलो करिवा प्रिकॉशन करना ना जो मानकर किसी एलर्जी अछि कोन से गच्छ फूल पत्र रो एलर्जी हो जे ताठू दूर रहबे घर भीतर इंडोर रे से सब प्लांट गुडी को लगेबे नाही कम ताठू दूर रहया पई चेष्टा करिवे डस्ट घरे सब बेले पोछिबे प्रत्येक दिन डस्टिंग करिवे ता फल रे एही कफ जनित समस्या देखा दिए एलर्जी होता है कफर जार प्रॉब्लम अछि जेमति कि साइनस चेस्ट रे कफ जमीबा ए सब प्रॉब्लम बार बार ठंडा खास छिंक ए सब प्रॉब्लम हुए तो से माने डस्टिंग घरे करबा उचित निश्वास प्रश्वास नबा पई आपण मानको असुविधा हुए तो ए घियो हेल्प करे मॉइस्चर करबा पई एवं कफ गुडी को पिघलेबा पई तेनो एको मसाज करके सोइबे आपण माने तो ये थिला आज वीडियो आशा करछि आपण माने ए सब जिंस फॉलो करी बेनिफिट्स पाइबे कारण ना ये सब जिनसर साइड इफेक्ट बिल्कुल न थाए कौन सी औषध यूज करने पड़े ना घरे सिंपली भाव में नेचुराली आम कर फिट रहा मु सुषमा पाल आर्ट ऑफ लिविंग टीचर आपण मान एभली नुआ नुआ वीडियो सब नहीं आसबि मेडिटेशन सुदर्शन क्रिया नॉलेज एंड साथ
सत्संग मध्य रहिबो। तो ये सब जिनस आमे जदि आपण माने ये हैप्पीनेस प्रोग्राम जॉइन करिया पय चाहछन्ती मते मेसेज करिवे। पुणी एभଳି नुआ नुआ वीडियो आपण मानक पाखो को नै के आसीबे। आज पय एते की स्टे हेल्दी एंड स्टे हैप्पी।